तो मा कह एक कहानी जेनु स्वाध्याय सोल्यूशन तो लइए विद्यार्थी मित्रों अपने एमा पेलू काव्य पंक्तियों का भावार्थ अपने शब्दों में लिखिए वर्ण वर्ण के फूल खिले थे जलमल कर हम हिम बिंदु झिले थे हल्के झोंके हिले मिले थे लहराता था, था पानी लहराता था, था पानी हाँ हाँ यही कहानी तो बगीचे में तरह तरह के रंगों वाले फूल खिले थे उन पर ओस की बूंदे चमक रही थी हवा के झोंकों से फूल हिल रहे थे उन पर ओस का पानी लहराता था तू है हठी मानधन मेरे सुन उपवन में बड़े सवेरे तात भ्रमण करते थे तेरे जहां सुर मनमानी जहां सुरभि मनमानी हां माँ यही कहानी मेरे बेटे तू बहुत जिद्दी है अच्छा तो सुन एक दिन बड़ी सुबह तेरे पिता बगीचे में घूम रहे थे उस समय वातावरण में मनपसंद खुशबू फैली हुई थी वहां मनपसंद खुशबू खूब फैली हुई थी हाँ माँ यही कहानी सुनाओ प्रश्न चित्र के आधार पर अपूर्ण काव्य को पूर्ण कीजिए माँ मुझको भी पौधा दे दे मैं भी वृक्ष लगाऊंगा और आगे रोज उसे दूंगा में पानी बता गई है जैसे नानी जब वह पौधा पेड़ बनेगा कितना सुंदर हमें लगेगा વાયુ પ્રદુષણ ફેલ રાહ જોવાનું સોલ્યુશન જોતું હોય તો તમને મળી જશે આવનારી પરીક્ષાનું તો એ પરીક્ષાના પેપરો પ્લીઝ તમે અમને આપો ક્યાંથી મળશે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો વેટ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશનમાં દરેક પાઠ્યપુસ્તકની સમજૂતી પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ પરીક્ષાના પેપરની સમજૂતીના વિડીયો એકમ કસોટી એની આ બધું જ તમને વેદ ડિજિટલ નામની એપ્લિકેશન કે જ્યાંથી પ્લે સ્ટોર ડાઉનલોડ કરી શકો છો ડાઉનલોડ કરો ઓપન કરશો તો આ પેજ ખુલેમાં તમારા મમ્મી પપ્પાના મોબાઈલ નંબર નાખો સેન્ડ ઓટીપી કરો પેડ કોર્સમાં તમારા ધોરણમાં જવાનું ત્યાં અસાઇનમેન્ટ મળી જશે બધા ધોરણના તમારા ભાઈ બહેન સગા સંબંધી મિત્રોને જાણ કરી દેવી એક્ઝામ પેપરમાં પેપરો મળશે ત્રણથી બારમાં ત્રણથી બાર ધોરણના વિડીયો મળશે એમાં તમારું ધોરણ સિલેક્શન કરવાનું તમારે બીજા સેમના વિડીયો જોવા હોય તો તમારે સિલેક્શન કરી વિષય પ્રમાણે પાઠ વાઇઝ એના વિડીયો તમે મેળવી શકશો અથવા તો શાળા મિત્રમાં ધોરણમાં જઈ તમારું ધોરણ સિલેક્ટ કરી સત્ર બે માં જવાનું વિષય પ્રમાણે પાઠ વાઇઝ વેટ ડિજિટલના વિડીયો તમે મેળવી શકશો પ્રશ્ન ત્રણ એક દિન અકબરને બિરબલ પૂછા બિરબલ દુનિયા મેં સબસે અધિક શક્તિશાળી કોણ હૈ बीरबल ने कहा क्या होगा सोचकर कहानी को आगे बढ़ाई तो एक दिन अकबर ने बीरबल से पूछा बीरबल दुनिया में सबसे अधिक शक्तिशाली कौन है बीरबल ने कहा जहां नाम दुनिया में सबसे शक्तिशाली सूरज है बादशाह ने पूछा कैसे तब बीरबल ने बादशाह को निम्नलिखित कहानी सुनाई एक बार हवा पानी और सूरज में बहस छिड़ी तीनों स्वयं को सबसे अधिक शक्तिशाली बता रहे थे एक दूध एक देवदूत ने उन तीनों की बातें सुनी उसने कहा देखो वह यात्री कोट पहने जा रहा है जो उसका कोट निकलवा दे वही सबसे अधिक शक्तिशाली है सबसे पहले हवा आगे बढ़ी और तेज चलने लगी उसने तूफानी रूप ले लिया यात्री का कोट फटफड़ाने लगा उसने हाथ से कसकर कोट को पकड़े रखा आखिर हवा ने हार मान ली अब पानी ने अपनी ताकत दिखानी शुरू कर दी जोर की बारिश होने लगी यात्री पूरी तरह भीग गया पर उसने कोट न निकाला अंत में सूरज की बारी आई इतनी तेज धूप निकली कि यात्री गर्मी सहन न कर सका वह पसीना पसीना हो गया परेशान होकर उसने कोट निकाल दिया सब ने सूरज की शक्ति का लोहा मान लिया बादशाह ने भी बीरबल की बात का समर्थन किया चौथू अगर पाठशाला के सामने दुर्घटना हुई हो तो आप क्या करेंगे तो अगर हमारी पाठशाला के सामने कोई दुर्घटना हुई हो तो हम तुरंत पहुंचकर दुर्घटनाग्रस्त व्यक्ति को स्कूल में लाएंगे प्राथमिक चिकित्सा पेटी में से दवा और मरहम पट्टी से उसका उपचार करेंगे यदि चोट अधिक गंभीर हुई तो हम आसपास के डॉक्टर को बुलाएंगे या घायल को अस्पताल पहुंचाएंगे पांचवों इस कविता को कहानी के रूप में लिखिए तो राजकुमार सिद्धार्थ तप करने के लिए घर बार छोड़कर वन में चले गए थे उनकी पत्नी का नाम यशोधरा था राहुल उनका पुत्र था एक दिन नन्हे राहुल ने माँ से कहानी सुनाने का आग्रह किया तब यशोधरा ने उसे सिद्धार्थ के बचपन की एक घटना सुनाई एक सुबह सिद्धार्थ बगीचे में टहल रहे थे अचानक बाण से घायल एक हंस उनके पास आकर गिरा सिद्धार्थ ने उसे उठा लिया जरूरी उपचार कर उन्होंने हंस को बचा लिया थोड़ी ही देर में हंस को घायल करने वाला शिकारी पहुंचा उसने राजकुमार सिद्धार्थ से अपना शिकार मांगा सिद्धार्थ ने उसे हंस देने से साफ इनकार कर दिया शिकारी बोला यह हंस मेरे बाण से घायल हुआ है इसलिए यह मेरा है सिद्धार्थ ने कहा मैंने इसे बचाया है इसलिए इस हंस पर मेरा अधिकार है दोनों में हंस को लेकर विवाद छिड़ गया अंत में मामला न्यायालय में पहुंचा यशोधरा ने राहुल की इतनी कहानी सुनाकर राहुल से कहा अब तू बता कि घायल हंस पर किसका अधिकार होना चाहिए राहुल ने कहा इस मामले में न्याय दया के पक्ष में होना चाहिए जिसने घायल हंस को बचाया उसी को हंस मिलना चाहिए क्योंकि बचाने वाला मारने वाले से बड़ा होता है माने बेटे की प्रशंसा करते हुए कहा तूने कहानी सुनी ही नहीं उस पर विचार भी किया तुझसे ऐसे ही न्याय की अपेक्षा थी तो आ रीते विद्यार्थी मित्रों सरस मजा न स्वाध्याय सोल्यूशन पूर्ण તો તમારા મિત્રો દોસ્તોને જાણ કરો ચેનલમાં નવા હોય તો ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ કરો અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત